कितनी फ्रीक्वेंसी की साउंड हमारे कानों के लिए सेफ होती है हमारी टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के लिए आपको बता दूं, WHO ने 85 डेसिबल बता रखा है। इससे ज्यादा लाउड म्यूजिक अगर हम सुनते हैं तो हमारे कान क्या है, डैमेज हो जाएंगे और सुनाई देना बंद हो जाएगा, एयर ड्रम डैमेज हो जाएगा। और इसके अंदर होती है दोस्तों टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, उसके अंदर छेद हो जाएगा और आपको एक सन की आवाज आएगी और आपको सुनाई देना बंद हो जाएगा और आपके कान में दर्द भी होगा। लेकिन कुछ सप्ताह बाद क्या होता है कि अगर आप कान को नॉर्मल प्रॉपर रेस्ट दोगे तो ये वापस से हील हो जाएगी और आपकी जो सुनाई देना बंद हुआ था वो वापस से ठीक हो जाएगा।